तेजी से आ रही ट्रेन इस कुत्ते के ऊपर से निकल जाती है। ट्रेन निकल जाने के बाद पता चलता है कि कुत्ता जिंदा है लेकिन सदमे में चला गया है और वहीं पर जोर जोर से रोने लगता है। ये बेचारा रेलवे ट्रैक पर ही लड़खड़ाने लगता है। तभी एक नेक आदमी इसके सर पर पानी डालता है ताकि ये थोड़ा होश में आए, लेकिन ये फिर वहीं जाकर बैठ जाता है। ऐसा इसके साथ दोबारा ना हो इसलिए ये लोग इसे उठाकर प्लेटफॉर्म पर छोड़ देते हैं। यह आदमी फिर से उसके ऊपर थोड़ा पानी डालता है ताकि ये फिर से बेहोश ना हो जाए। दोस्तों, सच में इंसानियत आज भी जिंदा है।